गाइज आज सुबह जब मैंने उठ के आपके कमेंट पढ़े तो गाइज आपने कहा था कि अब खरीदनी पड़ेगी हमें सुपरा। तो गाइज आज ही हमारे शहर में एक नया शोरूम खुला है, उसमें जाके हम जल्दी से सुपरा खरीदेंगे। तो गाइज पहले हमने कल मस्टैंग खरीदी थी, पहले इसमें बैठ के हम जाते हैं। तो गाइज चलो मस्टैंग में बैठता हूँ, मिलते हैं अब सीधा आपको शोरूम में। तो गाइस हम आ चुके हैं कार शोरूम में। भाई खतरनाक कार खड़ी है गाइस, आप देख सकते हो, ये लिख रहा है कार शोरूम। गाइस हमारे शहर में भी नया नया खुला है गाइस, देख सकते हो। इधर भी भाई सुपरा, ब्लू कलर की सुपरा, भाई सारी कारें फरारी तलक है भाई। और यहाँ पे देखो गाइस मस्टैंग, सुपरा, फरारी, BMW और ये वाली कार का नाम नहीं पता चलो, ठीक है गाइस। तो जल्दी से जाते हैं, आप सुपरा को ले लेते हैं। तो गाइस जल्दी से सब्सक्राइब करो चैनल को, वीडियो को लाइक कर दो, ऐसी और वीडियो देखनी है तो, और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना ऐसी वीडियो देखने के लिए। तो मिलता हूँ मैं अगली वीडियो में, बाय। और कमेंट में बता देना कल कौन सी कार